अच्छा वक्त आने की क्या निशानियाँ हैं एक मरतबा शेर ख़ुदा मोलाड़ी मुश्किल कुशा करमल्ला अल्लाह वज़ल करीम की बारगाह में एक शख्स हाजिर होता है और अर्ज़ करता है कि अच्छे वक्त की निशानियाँ बयान फरमा दीजिए कि हमें किस तरह पता चलेगा कि हमारा अच्छा वक्त आने वाला है तो अल्लाह करमल वजल करीम जो कि के के शहर का दरवाज़ा हैं फरमाते हैं कि अच्छे वक्त आने की पाँच निशानियाँ हैं पहली निशानी ये है कि जब फजर की आवाज़ सुनकर तुम्हारी आँख खुल जाए और तुम्हारे दिल में नमाज़ का शौक़ पैदा हो और तुम नमाज पढ़ना शुरू हो जाओ तो समझ लो कि तुम्हारा अच्छा वक्त आने वाला है वैसे भी नमाज मुसलमान पर फर्ज है तो इसको अदा करना चाहिए और वक्त पर अदा करना चाहिए कि ये बरकत लाती है रिस्क में इजाफ़ा लाती है दूसरी निशानी मौलानी करमल करीम ने जो इशाद फरमाए वो भी बड़ी जबरदस्त है फरमाते हैं कि जब तुम आजमाइश में मुबतला किए जाओ मुसीबत में मुबला किए जाओ और तुम सबर कर लो तो समझ जाओ कि तुम्हारा अच्छा वक्त आने वाला है कुरान पाक के अंदर अल्लाह तशाद फरमाता है कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है और आजमाइश का वक्त जो होता है मुसीबत का जो वक्त होता है ये इम्तहान के लिए होता है कि बंदे की चेकिंग की जा रही होती है कि अपने रब का शुक्रगुज़ार बनता है या गिले शिकवे करना शुरू हो जाता है नाफरमान बनता है तो ये जो है वो इम्तिहान होता है इस वक्त अगर बंदा सब्र से काम ले तो इन शेरों ढेर अजर कमाएगा तीसरी निशानी तआला करमल करीम ने यह इशात फरमाई कि जब तुम्हें दीन की समझ आने लग जाए दीन तुम समझना शुरू हो जाओ तो समझ जाओ कि तुम्हारा अच्छा वक्त आने वाला है तो दीन की समझ आ जाना ये बहुत ही फजीलत वाली बात है बहुत ही बरकत वाली बात है हदीस पाक में आता है मफो अर्ज़ कर रहा हूँ मैं यु ख़रा फ़योफ़ी हो दीन यानी अल्लाह जिससे भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की समझ अता फरमाता है यानी हर बंदे को दीन की समझ नहीं मिलती और हर बंदे से अल्लाह भलाई का इरादा फरमा ये भी ज़रूरी नहीं है हदीस पाग में जो आया है वो ये है कि अल्लाह जिससे भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की समझ अता फरमाता है तो मौला अली करम करीम ने क्या ख़ूब फरमाया कि जब तुम्हें दीन की समझ आना शुरू हो जाए तुम दीन को समझने लोगो तो समझ जाओ कि तुम्हारा अच्छा वक्त आने वाला है चौथी निशानी मोलाली करमत ला तजल करीम ने यह अर्षात फरमाई कि जब लोग तुमसे अपना दर दुख बांटने लगें लोग तुम्हें अपना दुखड़ा सुनाने लगें तुम्हें लोगों से मोहब्बत हो लोग तुम्हें अपना समझें और अपना दुखड़ा तुम्हें सुनाएं तो समझ जाओ कि तुम्हारा अच्छा वक्त आने वाला है और पांचवी निशानी ये इरशाद फरमाई है कि जब तुम ज़रूरतमंदों की ज़रूरत पूरी करने लगो हाजतमंदों की हाजत पूरी करने लगो तो समझ जाओ तुम्हारा अच्छा वक्त आने वाला है जी हाँ ये हकीकत भी है हदीस पाक में आता है मफो कर रहा हूँ वल्लाहु फ़ी औनी अब्दी मा माँ यूनलाब्दू फ़ी अवनी अख़ी ही कि अल्लाह अपने बंदे की मदद करता रहता है जब तक बंदा अपने भाई की मदद करता रहता है यानी जब तुम जरूरतमंदों की ज़रूरत को पूरा करना शुरू हो जाओ हाजतमंदों की हाजत को पूरा करना शुरू हो जाओ तो समझ जाओ तुम्हारा अच्छा वक्त आने वाला है तो ये, ये वो पांच निशानियां हैं जो मोलाड़ी करमल करीम ने अच्छा वक्त आने की बयान फरमाई हैं अल्लाह हर मुसलमान को ये निशानियाँ नसीब फरमाए और अच्छा वक्त भी हर मुसलमान को नसीब फरमाए आमीन बिजाय ख़ातमिन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम